दोस्तों आज बहुत भयंकर पानी पड़ रही, इतनी जोर से पड़ रही, इतनी जोर से पड़ रही कि नदी बेदरा एक हो गया। रोड पे घुटने घुटने तक पानी भरा गया। तो यह कारण आज मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो प्लीज यह वीडियो इतनी लाइक करो, इतनी कमेंट करो कि यह वीडियो वायरल हो जाए। आज मैं भी तो देखूं कि मेरा मुसीबत का समय में कौन कौन मेरा साथ दे। हाँ यही करो मेरे सामने अभी, जा मत, यही कर यही।